Friends, just now we have seen the property of commutative for addition, means if we are having two rational numbers like 1 by 2 and 5 by 4. Commutative for addition mein humne kiya 1 by 2 plus 5 by 4, either we can write this or 5 by 4 plus 1 by 2, the answer will remain same. Means iska jo answer aega, it will equivalent to this answer. Means this is property of rational number for addition, commutative property of rational number for addition. Now definitely the question arises in your mind that is it possible for subtraction also. So hum karke dekhenge. Fine. Same number hamare paas hai. Now commutative property for subtraction. तो हम क्या करेंगे 1 by 2 minus 5 by 4. Similarly हम 5 by 4 minus 1 by 2 करेंगे. If the answer will remain same means property is verified. Otherwise this is not applicable. Fine. तो हम इन्हें करके देखेंगे. This is first part and this is second part. The LCM is 4. 2 2's are 4. माइनस 4 वन्स आर 4, ठीक है, 2 वन्स आर 2, माइनस 5 अपॉन 4, सो आंसर इज माइनस 3 अपॉन 4. सिमिलरली हम इसे सॉल्व करके देखेंगे. अगेन एलसीएम इज 4, 4 वन्स आर 4, माइनस 2 टूज आर 4, सो ये आ जाएगा. इसको हम सॉल्व करेंगे, 5 माइनस 2 अपॉन 4 मीन्स 3 अपॉन 4. हेयर आंसर इज माइनस 3 बाय 4 एंड इन राइट हैंड साइड आंसर इज 3 बाय 4. आर दे इक्वल? नो, दे आर नॉट इक्वल. मीन्स रैशनल नंबर्स इज नॉट सपोर्टिंग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉर सब्ट्रैक्शन. फाइन. मीन्स हमने जो भी प्रॉपर्टी पढ़ी कम्यूटेटिव, इट इज एप्लीकेबल फॉर एडिशन. यू कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी इज फॉर एडिशन ओनली, नॉट फॉर सब्स्ट्रैक्शन. फाइन. तो ये हमें ध्यान रखना है. सेम प्रॉपर्टी हमने सिंपल नंबर्स के लिए ऑलरेडी प्रीवियस क्लासेस में पढ़ी है. लाइक आई एम हैविंग टू नंबर्स ए एंड बी एंड आई वांट टू सब्ट्रैक्ट देम, ए माइनस बी. इसका मुझे कम्यूटेटिव देखना है, तो व्हाट विल द कम्यूटेटिव? बी माइनस ए. आंसर सेम आएंगे, सो इट इज एप्लीकेबल फॉर सब्ट्रैक्शन. अदरवाइज इट इज नॉट एप्लीकेबल फॉर सब्ट्रैक्शन. ए और बी हम नंबर चूज कर लें. लाइक वी आर हैविंग टू नंबर 2 एंड 5, 2 माइनस 5 एंड 5 माइनस 2. इफ द आंसर विल बी इक्वल मीन्स इट इज सपोर्टिंग. बट हम करके देखेंगे, 2 माइनस 5 इज माइनस 3, 5 माइनस 2 इज 3. सो हाउ दे विल इक्वल? दे विल नॉट इक्वल. मीन्स सब्ट्रैक्शन के लिए कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी नहीं होती है. ठीक है. So, second important property is associative property. Commutative आपको clear है? Associative property. The addition of rational numbers is associative. Like हमारे पास rational numbers हैं a upon b, c upon d, e upon f, or any three
rational numbers, then associative property क्या होती है? Either we can write this and we'll solve this same, but the position of bracket is change. In both the cases, answer will remain same. This is the associative property. पहले before starting rational number, मैं simple numbers के लिए associative property आपको बताऊंगी. Like I am having 2, 4 and 6. मुझे इन्हें ऐसा लिखना है. Either I can write in this way or I can write in this way. Answer should be same. Then only we can say कि these numbers are following associative property. Solve करके देखेंगे. First bracket will solve. So 4 plus 2 is 6. 6 plus 6 is 12. Similarly, 2 as it is. Bracket first हम क्या solve करते हैं? Bracket. 4 plus 6 is 10. देखिए यहाँ change हुआ, but still answer जो है, it will equal to 12. But these are simple numbers. अब हम rational number के लिए इस चीज को verify करके देखेंगे. If it will verify, means the property supports the associative property. And it will not verified means rational numbers is not supporting associative property. So वो हमें करके देखना होगा, right? तो अब हम example लेंगे. Simple से example लेते हैं. We are having first time rubbing this. आप इसको note कर लें. तीन numbers हमारे पास rational हैं. -3/4 plus 5/6 plus -4/9. Either I can write in this way or I can write in this way. Bracket का position हमने change कर दिया, but answer क्या आना चाहिए? It should be equal. तभी ये property verify होगी. तो हम दोनों part को solve करेंगे और आंसर जो है LHS equals to RHS आना चाहिए. अभी हम इसे सॉल्व करेंगे. मैंने थोड़ा टफ ही क्वेश्चन लिया है क्योंकि सिंपल हम ऑलरेडी बहुत सारे सॉल्व कर चुके हैं. इसका हम ब्रैकेट ओपन करेंगे. 5/6 एज इट इज प्लस माइनस इज माइनस. ठीक है. सो नाउ अवर दिस टर्म कन्वर्टेड इनटू दिस टर्म. अभी हम इसे एज इट इज रखेंगे एंड इसको सॉल्व करेंगे. या आप इकट्ठा तीनों को भी सॉल्व कर सकते हैं. तो फर्स्ट वील सॉल्व द ब्रैकेट. इनका एलसीएम जो है 18 आएगा. 6 3 18, सो हेयर 5 × 3 माइनस. 9 2 18, सो 4 × 2. इसको हम यहाँ कंटिन्यू करेंगे. -3/4 प्लस ब्रैकेट अंदर सॉल्व होगा. 15 - 8, 15 - 8 अपॉन 18. -3/4 प्लस 15 - 8 इज 7/18. नाउ इन दोनों को सॉल्व करेंगे. अगेन वी नीड टू टेक एलसीएम. 18 और 4 का जो एलसीएम है वो आएगा 36. 4 9 = 36, तो ये हो जाएगा 18 2 = 36. तो हमारे पास क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा. ऐसे हम यहाँ कंटिन्यू करेंगे. -3 × 9, इट विल बिकम -27 प्लस 7 2 = 14 अपॉन 36, राइट. -27 प्लस 14 इज -13 अपॉन 36. मीन्स लेफ्ट हैंड साइड पूरा सॉल्व करने के बाद वी आर हैविंग द आंसर -13/36, राइट. अब मैं इसे रब करूंगी बिकॉज आई नीड टू सॉल्व राइट हैंड पार्ट ऑल्सो. सो आई एम रबिंग दिस सॉल्यूशन
and I'll take only answer minus 13 upon 36. So our LHS was minus 13 upon 36. अब हम पूरा राइट पार्ट सॉल्व करेंगे, ठीक है। जब हम इसे सॉल्व करेंगे सो आंसर, इधर हमें ब्रैकेट को ही सॉल्व करना पड़ेगा। 6 एंड 4 का जो एलसीएम है इट विल 12, 4 थ्री जा 12, सो ये हमारा हो जाएगा माइनस 3 मल्टीप्लाई बाय 3 प्लस 6 टू जा 12, राइट। अभी हमने जस्ट ब्रैकेट को सॉल्व किया है, इसको ओपन नहीं किया है। नाउ माइनस 3, 3 इज माइनस 9 प्लस 10 अपॉन 12, ये पार्ट आपका जो है इट इज एज इट इज कॉपी। नाउ 1 बाय 12 फाइनली प्लस माइनस 4 बाय 9, माइनस 9 प्लस 10 means we need to subtract 10 minus 9 which is 1 and the greater number sign is positive, so 1 is positive. So, इधर 1 by 12 क्यों आया, आपको clear हुआ, right? अभी भी हमारा question solve नहीं हुआ, अभी हमें again bracket को open करना है, so यहाँ continue करेंगे, 1 by 12 plus minus is always minus 4 by 9. इन दोनों का जो एलसीएम है वो आएगा 36, 12 थ्री जा 36, सो 1 इंटू 3, 9 फोर जा 36 मीन्स 4 इंटू 4, 3 माइनस 16 अपॉन 36, हेयर 3 इज पॉजिटिव एंड 16 इज नेगेटिव, अगेन प्लस माइनस इज माइनस, सो वी नीड टू सब्ट्रैक्ट, 16 माइनस 3 इज 13. Now greater number ka sign which is negative. So our answer is minus 13 upon 36. This is right part. And what was the left part? Minus 13 by 36. So we have proved or verified that LHS equals to RHS. Fine. So we can say rational number follows associative प्रॉपर्टी, क्योंकि हमने ब्रैकेट की पोजीशन चेंज करने के बाद भी प्रूफ कर दिया कि एलएचएस जो है वो आरएचएस के इक्वल है, ठीक है। सो दिस इज वेरी लेंथी प्रॉपर्टी बिकॉज इसमें लेफ्ट पार्ट पूरा आपको सॉल्व करना होगा, देन यू हैव टू सॉल्व राइट पार्ट एंड देन यू हैव टू वेरीफाई ऑल्सो। इफ इट इज वेरीफाइंग देन ओनली यू कैन से दिस जो भी रैशनल नंबर्स हैं दे आर फॉलोइंग द एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, नाउ वेरी स्मॉल एंड इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी, एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी, ठीक है। प्रॉपर्टी इज एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी जीरो। देखिए व्हाट द प्रॉपर्टी सेज, द सम ऑफ एनी रैशनल नंबर एंड जीरो इज द रैशनल नंबर इटसेल्फ, is the rational number itself. Before explaining this property, I want to say if you have one number and if you are adding 0 to that particular number, then what will the answer? Number itself, right? Hum previous class mein padh chuke hain, like I have 2 and I want to add 0 in this 2, then answer will be 2. I have minus 5 and I want to add 0, then answer will be minus 5, means number itself. If we are adding 0 to the particular number, then the answer will be number itself. Similarly, if we are having a rational number and we are adding 0 to that particular rational number,
द आंसर विल बी दैट रैशनल नंबर इट्सेल्फ. एग्जाम्पल लेंगे हम, इफ आई एम हैविंग ए अपॉन बी एंड आई वॉन्ट टू एड जीरो टू इट, देन आंसर विल बी ए अपॉन बी. फाइव अपॉन सिक्स, सो आंसर विल बी फाइव अपॉन सिक्स. इफ आई एम हैविंग माइनस फोर बाय फाइव एंड आई वॉन्ट टू एड जीरो टू इट, बिना सोचे आप आंसर लिख सकते हैं माइनस फोर बाय फाइव, मीन्स द रैशनल नंबर इट्सेल्फ. सो इट इज वेरी सिंपल प्रॉपर्टी. दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव आइडेंटिटी. जीरो का भी कोई एग्जिस्टेंस होता है, ठीक है. एक और इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है, देयर इज अनदर वेरी सिंपल स्वीट एंड इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी विच इज एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स. एग्जिस्टेंस ऑफ एडिटिव इनवर्स. दोस्तों इनवर्स मीन्स ऑपोजिट, जस्ट उल्टा, ऑपोजिट, राइट. सेम विद दिस प्रॉपर्टी ऑल्सो. इफ आई एम हैविंग रैशनल नंबर ए बाय बी, राइट, दिस इज रैशनल नंबर बिकॉज इट इज इन द फॉर्म ऑफ पी अपॉन क्यू एंड इसका अभी फिलहाल जो साइन है एट प्रेजेंट इट इज पॉजिटिव. सो द एडिटिव इनवर्स ऑफ दिस ए अपॉन बी इज ऑलवेज माइनस ए बाय बी, जस्ट ऑपोजिट, राइट. लाइक आई एम हैविंग नंबर वन बाय टू, सो वॉट विल बी द एडिटिव इनवर्स, माइनस वन बाय टू. और इफ आई एम हैविंग माइनस वन बाय टू देन वॉट विल बी द इनवर्स ऑफ दिस, वन बाय टू. सो दिस इज एडिटिव इनवर्स. Now, if I have minus 4 upon minus 9, then what will be the additive inverse? सबसे पहले ये rational number को हम बहुत carefully observe करेंगे. It is minus 4 by minus 9. Minus और minus already cancel यहाँ पर हो रहे हैं. Actually, this number is 4 by 9. ठीक है? Now, additive inverse of this number is minus 4 by 9. आपको लिखना होगा, additive inverse of this number is minus 4 by 9. ठीक है? सबसे पहले हमने क्या किया? Rational number को observe किया. वो already positive था. वो minus और minus दोनों दिया था. Numerator and denominator में दोनों में minus था. Means indirectly it is a positive rational number. अब इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा? तो जस्ट ऑपोजिट मीन्स माइनस फोर बाय नाइन. लाइक आई एम हैविंग माइनस थर्टीन बाय सेवन, सो द एडिटिव इनवर्स ऑफ दिस इज थर्टीन बाय सेवन. फॉर एग्जाम्पल आई हैव माइ थर्टीन बाय माइनस सेवन, देन व्हाट आई विल डू, फर्स्ट इसको हम पॉजिटिव डिनोमिनेटर बनाएंगे, ठीक है. तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थर्टीन अपॉन सेवन. नाउ दिस इज नेगेटिव रैशनल नंबर, सो द एडिटिव इनवर्स ऑफ दिस इज पॉजिटिव, ठीक है. मीन्स एडिटिव इनवर्स इन जस्ट ऑपोजिट. लाइक आई एम हैविंग ए बाय बी देन द एडिटिव इनवर्स ऑफ ए बाय बी इज माइनस ए बाय बी. फाइन. Now additive inverse is clear, then the property says if the rational number and its additive inverse, if we add them, answer will zero. Dekhiye, if I am having rational number a by b and I am having the additive inverse of a by b is minus a by b, if we are adding this two additive inverse two number, the answer will be zero. सबसे पहले हम कुछ simple number के लिए पढ़ेंगे. Like I am having two, the additive inverse of two is minus two. Suppose I want to add them, तो what I'll do? Plus करेंगे हम. Now bracket open, and answer will be zero. Means सेम नंबर एंड उसका एडिटिव इनवर्स, इफ वी आर एडिंग बोथ ऑफ देम द आंसर विल बी जीरो.
अभी हम एक एग्जांपल लिख के देखते हैं. लाइक आई एम हैविंग नंबर 5/6 एंड द एडिटिव इनवर्स ऑफ 5/6 इज -5/6. नाउ आई वॉन्ट टू एड देम. ठीक है, अब हम इसे ऐड करने के लिए सॉल्व करेंगे. प्लस माइनस इज माइनस. 5/6 -5/6 इसको आप दो तरीके से कर सकते हैं. एक तो ये कैंसिल हो जाएंगे, आप चाहें तो इसका एलसीएम लेके सॉल्व कर सकते हैं. 0/6 मीन्स 0. मीन्स प्रॉपर्टी सेज इफ अ रैशनल नंबर एंड इट्स एडिटिव इनवर्स इफ वी आर एडिंग बोथ ऑफ देम द आंसर विल 0. राइट, सो दिस इज वेरी स्मॉल एंड इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी. तो आपको ये प्रॉपर्टीज पता होना चाहिए. सो हमने एडिटिव इनवर्स देखा. अब एक बहुत ही और छोटी सी प्रॉपर्टी है, नेगेटिव ऑफ नेगेटिव इज ऑलवेज पॉजिटिव. लाइक आई एम हैविंग नंबर, पहले हम सिंपल नंबर लेंगे, देन आई विल टेक रैशनल नंबर. लाइक आई एम हैविंग -2. नेगेटिव ऑफ नेगेटिव मीन्स हमें इस नेगेटिव का एक बार और नेगेटिव करना है, देन आंसर विल बी पॉजिटिव. व्हाई? हमें ब्रैकेट ओपन करना होगा एंड माइनस माइनस इज ऑलवेज पॉजिटिव. सो ये क्या हो जाएगा, कन्वर्ट होके 2. सेम रैशनल नंबर लेते हैं हम यहाँ पर. लाइक रैशनल नंबर इज -1/3. नेगेटिव ऑफ नेगेटिव, देन व्हाट विल हैपन, माइनस माइनस इज प्लस. प्लस हम लिखते नहीं है, इसलिए क्या हुआ ये +1/3. मीन्स नेगेटिव ऑफ नेगेटिव इज ऑलवेज पॉजिटिव. ये एडिशनल एक प्रॉपर्टी थी. अब स्टूडेंट्स, अभी हमने जितना भी पढ़ा, इफ यू ऑब्जर्व दैट वी हैव लर्न अबाउट एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. राइट, वी हैव लर्न कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, वी हैव लर्न एसोसिएटिव प्रॉपर्टी फॉर एडिशन एंड फॉर सब्ट्रैक्शन. Now, for what about multiply and division? So, students, just now we have seen the addition of rational number is associative and addition of rational number is commutative, as well as we checked for subtraction also. ठीक है? Now, what about multiplication and division? वो भी तो हमें check करके देखना होगा. So, we'll check this for multiplication and division. The multiplication of rational number is commutative. We need to check for multiplication also. So we'll take two rational number. Like I am having 1/2 and 5/3. We are checking for multiplication. Then what we'll do? 1/2. Multiply by 5/3. According to commutative, it should be equal to 5/3 multiply by 1/2. We will solve this. Numerator will multiply with the numerator and denominator with the denominator. So answer is 5/6. Similarly, numerator will multiply will be the numerator and denominator. देखिए, ये verify हो गया. लेफ्ट हैंड साइड इक्वल्स टू राइट हैंड साइड. बट एक और एग्जाम्पल लिख के देखेंगे. नाउ विल टेक नेगेटिव साइन. नाउ रैशनल नंबर्स आर -4/5 एंड 2/3. -4/5 मल्टीप्लाई बाय 2/3. अकॉर्डिंग टू कम्यूटेटिव इट शुड बी इक्वल टू राइट. इफ द आंसर विल द सेम, देन वी कैन से दैट रैशनल नंबर्स आर फॉलोइंग कम्यूटेटिव लॉ. अभी इसको हम सॉल्व करेंगे. न्यूमरेटर मल्टीप्लाई बाय द न्यूमरेटर विच इज इक्वल टू -8, बिकॉज -4 मल्टीप्लाई बाय 2, सो इट इज -8. 5 3 15. सिमिलरली 2 मल्टीप्लाई बाय -4, इट विल इक्वल टू -8 एंड 3 5 15. मीन्स
any kind of rational number is following the commutative law for multiplication. Okay. Now same property for division, commutative for division. Then again I am taking these two number, I am having 1 by 2 and 5 by 3, and we are learning the property for division, commutative property for division. इनको हमें क्या करना होगा, डिवाइड करना होगा. 1 by 2 divided by 5 by 3. According to commutative, it should be equal to, right? Now we'll solve this 1 by 2. We cannot solve division. So what we'll do? We'll convert divide into multiply. So in place of division, I am writing multiplication. But is it possible? No. जब तक हम इस term को change ना कर दे, inverse हो जाएगा इसका. In place of 5 by 3, we'll write 3 by 5. Means denominator will go to the numerator and numerator will go to the denominator. Exchange हो जाएगा. Numerator or denominator will convert into denominator upon numerator if we are converting divide into multiplication. ये हम previous classes में पढ़ चुके हैं. Again I am repeating. If you want to solve the division, then you need to convert into multiplication. And जैसे ही आप multiply का sign लगाएंगे, ये right वाली जो term है, ये convert हो जाएगी, numerator denominator change हो जाएगी, ठीक है? Now, 1 3 is a 3, 5 2 is a 10. Left hand part हो गया. अब हम right solve करेंगे. 5 upon 3. Again, we will convert divide into multiplication. Then what will we have? 2 by 1. Convert ho gaya. 5 2 is a 10 upon 3. Dekhi, ye equal hai? Nahi. 3 by 10 is not equal to 10 by 3. Because, ye alag answer hai left hand side mein aur right hand side mein alag answer hai. Means, it is not following division, commutative property for division. Right? After this, we will see the role of zeros and one. Students, 0 and 1 play very important role in mathematics as well as in rational numbers also. Dekhe kaise? Role of 0. I am having number A which is a rational number. I want to add 0 to it. Ye hum already padh chuke hain. Then the answer will number itself. Fine. Example lele hum. Like I am having 1 by 2. I want to add 0 to it, then answer will be 1 by 2 itself. Similarly, I am having negative rational number, then also answer will be same. Okay? But here we are adding 0 to the number. Now, see the difference. I am having number A. I want to multiply by 0, then answer will be 0, not number itself, right? Numeric value लेते हैं, same लिया है हमने, 1 by 2, 0 से हमने multiply की, answer will be 0, not 1 by 2, means addition में 0 is playing another role, for multiplication 0 is playing another role, यहाँ पर कुछ और answer आ रहा है, यहाँ पर कुछ और answer आ रहा है, means plus and multiplication में 0 के दो अलग-अलग roles हैं and they both are very important, right? So for addition you can say 0 is additive identity for rational number. ऐसे questions जो हैं वो objective type questions में आ सकते हैं, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि if we are adding by 0 then what will be the answer and if we are multiplying by 0 to any number the answer will 0, right? Now role of 1, I am having number A, I want to multiply by 1,
then answer will number itself. Like I am having 1 by 2. देखिए यहाँ तीनों केसेस अलग लिए हैं मैंने. 1 by 2 को 1 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे सो आंसर इज 1 by 2 नंबर itself. सेम 5 by 6 लिया हमने, उसको हमने 1 से मल्टीप्लाई किया, आंसर इज माइनस 5 by 6. मीन्स व्हेन वी आर एडिंग जीरो जो प्रॉपर्टी एप्लीकेबल हो रही है वही प्रॉपर्टी 1 के लिए फॉर मल्टीप्लीकेशन एप्लीकेबल हो रही है. राइट यहां पर फॉर एडिशन हो रही है जीरो की प्रॉपर्टी एंड यहां पर 1 का हमें मल्टीप्लाई करना हो रहा है तब आंसर वही आ रहा है जो जीरो ऐड करने पे आ रहा था. सो हियर वी कैन से 1 इज मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी फॉर रैशनल नंबर. मीन्स हियर जीरो इज एडिटिव आइडेंटिटी फॉर रैशनल नंबर एंड 1 इज फॉर मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी. राइट इसके साथ एडिशन में मैं दो और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताना चाहूंगी. दीज टू थिंग्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इफ अ नंबर इज डिवाइडेड बाय जीरो एंड जीरो इज डिवाइडेड बाय नंबर. दो केस हम लेंगे. वी आर टेकिंग टू केसेस. नंबर इज डिवाइडेड बाय जीरो एंड जीरो इज डिवाइडेड बाय नंबर. ऐसे क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते ही हैं. दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग दिस टू एग्जाम्पल एंड यू शुड कीप इन द माइंड इफ नंबर इज डिवाइडेड बाय जीरो आंसर इज इनडेफिनेट. ठीक है एंड इफ अ नंबर जीरो इज डिवाइडेड बाय एनी नंबर आंसर इज जीरो. एग्जाम्पल न्यूमरिक लेती हूं मैं. लाइक 5 डिवाइडेड बाय जीरो देन योर आंसर शुड बी इक्वल टू नॉट डिफाइंड इनडेफिनेट और नॉट वी डोंट नो. ठीक है 5 डिवाइडेड बाय जीरो आंसर इज नॉट डिफाइंड बट 0 डिवाइडेड बाय 5 देन आंसर इज जीरो. स्टूडेंट्स जनरली इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं आप लोग तो इसको बहुत ध्यान से याद रखिए कि अगर नंबर इज डिवाइडेड बाय जीरो कहीं भी हो रहा है एनी नंबर आइदर इट कैन बी प्लस माइनस 20 30 40 लाख करोड़ अरब जो भी है नंबर डिवाइडेड बाय जीरो इज नॉट डिफाइनेट. ठीक है बट जीरो डिवाइडेड बाय नंबर है देन आंसर विल बी जीरो. सो दीज टू एडिशनल स्मॉल प्रॉपर्टीज यू शुड ऑलवेज कीप इन द माइंड बिकॉज दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन कम्स इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में ऐसे क्वेश्चन आते हैं. सो दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बेसिक्स ऑफ द मैथमेटिक्स. तो ये जरूरी नहीं है कि आप ये रैशनल नंबर के लिए पढ़ रहे हैं, ये नॉर्मल नंबर्स पे भी सेम अप्लाई होते हैं. सो आई होप कि आपको ये प्रॉपर्टी समझ में आई होगी.